हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मी योर ब्रदर सागर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द इंडियन गरुड़ गाइस। तो गाइस मैं अभी जा रहा हूँ बाइक के सर्विस कराने के लिए। तो चलते हैं और दिखाता हूँ मैं आपको कि इस मॉडल में क्या कॉस्ट पड़ता है। तो पहले मैं अपने कैमरे का एक बार एंगल सेट कर लेता हूँ, फिर उसके बाद चलते हैं। तो गाइस एंगल मैंने सेट कर लिया है और चलते हैं फटाफट, क्योंकि वहाँ पे भी छुट्टी ना हो जाए इसलिए। तो जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी निकलते हैं फटाफट। तो गाइस इसमें ये आएगा 2 ब्लॉक्स में, और इसके में आपको चेन सेट मैंने चेंज कराना है और सर्विस करवानी है। तो देखते हैं कि क्या कॉस्ट पड़ता है इसका। अगर कुछ वैसा कॉस्ट अगर कुछ पड़ेगा तो आपको ज़रूर बताऊंगा मैं, कुछ अगर एक्स्ट्रा होता है तो। Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we... अब गाइस वीडियो की जो क्वालिटी है वो नेक्स्ट लेवल होगी, क्योंकि अब मैं आईफोन से शूट कर रहा हूँ अपने फ़ोन से। ठीक है गाइस, तो अगर फिर भी अगर कुछ रहेगा तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। और चैनल पे जो भी नए आ रहे हैं गाइस प्लीज़ उसको सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ठीक है गाइस, तो द इंडियन गरुड़ चैनल है तो उस पर Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. मेरे भाई जो पैदल चल रहे हैं अनुमाई करनी है हमारी बाइक से ही। तो अभी तो वो जा रहे हैं लंच पे। फिर जैसे लंच से आएंगे तो फिर हमारी बाइक को भी एक बार टेस्ट ड्राइव करेंगे, फिर उसके बाद जाके उस पर काम करेंगे। तो चलिए जब तक वो लंच पे आते हैं फिर मिलता हूँ मैं आपको थोड़ी देर बाद। गाइस ये खुल चुका है इधर, और यहाँ पे भी चेंज करने की नौबत आ गई है अब फ़िलहाल, क्योंकि टक टक की आवाज़ चली हुई थी। और दूसरा एक तो यहाँ पे ये भी घिस रहा था इस साइड में, बैक साइड का, तो वो भी आ जाएगा, उसके अलाइनमेंट भी आ जाएगी अपने आप। तो देखो 5 साल के बाद चेंज कराने की नौबत आई है फ़िलहाल, तो ठीक है। Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know गाइस एक पंगा पड़ गया है इसमें, ये देखो, देख रहे हो आप, ये देखो ये साइड में जो लाइनें पड़ रही है ना, वो पड़ रही है इसकी वजह से। ठीक है, और हैंडल में जो भी वाइब्रेशन होती है तो इसी की वजह से हो रही है, हैंडल में वाइब्रेशन। तो अब मैं सोच रहा हूँ कि हाँ भाई इसको पहले खराब से कटवा करके फिर उसके बाद इसको फिट करेंगे। तो मैंने अपने छोटे भाई को बुला लिया है, बाकी अब देखते हैं वो कैसे आता है, आएगा भी कि क्या है, क्योंकि बिज़ी है वो भी शादी में, तो इसलिए चलो जैसा भी होगा आपको बताऊंगा मैं। 2000 years later. तो गाइस अभी तो फ़िलहाल ऐसे फिट कर रहे हैं इसको हम लोग। अभी मैं कल परसों तक आऊँगा, फिर उसके बाद ले जाऊँगा मैं, फिर करवाएंगे हम इसको ठीक, फिर हो जाएगा प्रॉपर तरीके से। ठीक है, तो
चलो देखते हैं फिर। Seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. गाइस अभी बाइक यहाँ पे अब धुलने स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि काम सारा कुछ हो गया यहाँ पे, सारा काम हो गया और फाइनल टच है ओनली, जो कि बाइक वॉश होगी। फिर जो मेन है यहाँ के हेड, उनसे एक बार टेस्ट ड्राइव लेंगे कि यहाँ पे बाइक चलने में कैसे, फिर हम लेंगे उसके बाद। तो गाइस अभी पता नहीं कितने का फटका लगने वाला है, अभी देखते हैं कि कितने का अमाउंट बनाते हैं, क्योंकि अभी कल या परसों फिर मैं दोबारा आऊँगा यहाँ पे, और अपना जो अलॉय का जो बचा हुआ है काम वो भी कंप्लीट करवाने के बाद जा कर के मेरे को तसल्ली मिलेगी, वरना ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। ठीक है, तो वो करवाने के बाद फिर मैं आपको फिर एक वाइब्रेशन टेस्ट भी हो जाएगा इसी बहाने, क्योंकि हैंडल पे बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होता है। और ये मुझे अभी पता लगा है कि यहाँ पे कहीं जो अलॉय है वो कहीं पे एक जगह पे टच हो रहा है, जिसकी वजह से ये दिक्कत आ रही है। ठीक है गाइस, तो कुछ यही था, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन गुड बाय, आई ऑन फ्लाइट एज लाइक जरूर गाइस। और गाइस इसमें आपको मैं जो भी कॉस्टिंग आई होगी वो भी इसमें एक स्क्रीनशॉट मतलब फ़ोटो खींच के डाल दूंगा मैं इसका बिल का। ठीक है, तो आपको भी पता लग जाएगा कि कितना है यहाँ पे। ठीक है गाइस, तो फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके बाय। got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence, I'll be